हेलो गाइस। तो गाइस, आपने जो अभी अभी साउंड सुने या फिर कॉमेडी वीडियो के जो फनी साउंड ढूंढते हैं उनको आप अपनी यूट्यूब वीडियो या फिर किसी वीडियो में लगाना चाहते हो, दोस्तों आप बिल्कुल सही जगह पर आए हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप इनको कैसे डाउनलोड कर सकते हो बिना कॉपीराइट के अपने यूट्यूब वीडियो या फिर किसी वीडियो में कैसे लगा सकते हो। दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, दोस्तों वीडियो को पूरा रूप से देखना। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, इन साउंड को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको ओपन करना है पर यूट्यूब। दोस्तों यूट्यूब ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर लिखना है ट्रोल साउंड्स, या फिर म्यूजिक भी आप लिख सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पर लिखने वाला हूँ ट्रोल साउंड। दोस्तों ये करने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली से जाना है फिल्टर्स में। दोस्तों यहाँ पर आपको करना है क्रिएटिव कॉमन्स पर अप्लाई, इसको यहाँ पर अप्लाई कर देना है आपको। दोस्तों अप्लाई करने के बाद में आपके सामने जो भी जितने भी साउंड्स आएंगे वो सभी कॉपीराइट फ्री आएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये सभी कॉपीराइट फ्री आएंगे। दोस्तों मैं आगे बता दूंगा इनको आप कैसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, दो तरीके आपको बता दूंगा। दोस्तों फिलहाल आप यहाँ पर देख सकते हो, सुन सकते हो, ये सभी कॉपीराइट फ्री साउंड्स हैं। तो मैं आपको अच्छी तरीके से यहाँ पर सुना देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं यहाँ पर आता हूँ डिस्क्रिप्शन में, और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो रीयूज अलाउड। इसका मतलब ये है कि आप इसको यूज़ कर सकते हो दोबारा से, आपको कोई कॉपीराइट नहीं मिलेगा। और दोस्तों मैं आपको दूसरी वीडियो भी दिखा देता हूँ, यहाँ पर इस पर भी कोई कॉपीराइट नहीं आएगा, ये भी कॉपीराइट फ्री है, इसका भी आप साउंड सुन सकते हो। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आप यूज अलाउड, इसको भी आप अच्छे तरीके से सुन सकते हो। मैं आपको सुना देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगे, इन पर आपको कभी कॉपीराइट नहीं आएगा, चाहे आप यूट्यूब पर यूज़ करो या फिर कहीं भी, आपको कभी भी कॉपीराइट नहीं आएगा। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर और भी सुना देता हूँ यहाँ पर। तो गाइस ये वाली मैं सुना देता हूँ आपको, इस पर भी आपको कॉपीराइट नहीं मिलेगा। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो रीयूज अलाउड। तो गाइस इनको डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली से वेब में डाउनलोड कर लेना है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो MP3 में, या फिर आपको बहुत सारे ऐप देखने को मिल जाएंगे, या फिर कोई प्लेटफॉर्म में जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों यही था आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर से करना, चैनल को सब्सक्राइब और भी ऐसी नई नई मज़ेदार वीडियो के लिए। दोस्तों मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।